Okay, so we were discussing on the abnormal secondary growth or the anomalous secondary growth that anomalous secondary growth या abnormal secondary growth क्या होते हैं कि अगर secondary growth की तरह cambium behave ना करें, cambium का origin same ना हो या कुछ भी difference होता है normal secondary growth से, that will be considered as anomalous secondary growth. Similarly, as the secondary growth occurs in the dicot plants, similarly the anomalous secondary growth also occurs mostly in the dicot plants. But there are few monopod plant also. Like we have discussed the Borrelia, that was dicot plant. उसमें abnormality क्या थी कि उसमें cambium जो था in Borrelia, the cambium was seizing every year. जबकि normal activity क्या होनी चाहिए cambium की, that cambium should keep on dividing. First year, second year, third year, and cambium does not cease. Cambium keeps on dividing. That is the normal activity. But in the Borrelia, every year a new cambium was forming. हर साल एक नया cambium बनता था. That was the abnormality. Second thing, even in the primary structure of the Borrelia, there were three types of the vascular bundle: the outer one, middle one, and the medullary one. That was also an abnormality. आज हम पढ़ेंगे case study Dreissiana की. Okay. Dreissiana is a plant. Dreissiana is a very common plant. You can watch the pictures of the Dreissiana on the Google. Okay. So Dreissiana plant was the common plant. It is a monocot plant, and we all know that in monocot the cambium is absent or present. Cambium is absent or present in monocots. Yes, absent. So the cambium is absent. Cambium is not present in the monocot. And we all know that the cambium is the responsible tissue for secondary growth. But here the secondary growth is not normal. That's why how the cambium will form a new tissue if the cambium is not present itself. अगर cambium present ही नहीं है तो फिर secondary growth कैसे होगी? यही reason है कि ये abnormal secondary growth है. क्योंकि monocots में तो cambium होता ही नहीं. तो इस particular plant में कुछ monocot exception है जैसे कि Dreissiana या Yucas. कुछ मोनोकॉट प्लांट हैं जो एक्सेप्शन है जिनके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ हो जाती है, बट दैट सेकेंडरी ग्रोथ विल बी कंसीडर्ड एज एबनॉर्मल और एनिमल सेकेंडरी ग्रोथ, क्योंकि उनमें कैम्बियम है नहीं, बाद में बनेगा. तो इसमें एबनॉर्मलिटी क्या है कि कैम्बियम वाज एब्सेंट, इट विल ओरिजिनेट लेटर. द कैम्बियम विल ओरिजिनेट लेटर, दिस इज द एबनॉर्मलिटी. ठीक है, एक तो ये एबनॉर्मलिटी है इसमें. सेकेंड एनिमलस कंडीशन या सेकेंड एबनॉर्मलिटी क्या है? The activity of cambium is also anomalous, is also abnormal. Generally cambium chaliye originate later ho gaya, okay, agar still fir bhi ho sakta tha aapka normal secondary growth pattern hi show karta, activity normal show karta, but activity mein bhi kya hai, yahan pe changes hai. Generally cambium jo hota hai wo outer side mein divide karke पेरिफेरल साइड में या अपर साइड में बनाता है फ्लोएम, ओके, और डाउन साइड में डिवाइड करके बनाता है जाइलम. दिस इज द नॉर्मल एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम, बट हियर द एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम इज आल्सो एबनॉर्मल, दैट वी विल सी इन द अपकमिंग लेक्चर. ओके, इन दिस लेक्चर इन अपकमिंग मिनट्स वी विल सी द एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम इज आल्सो एबनॉर्मल. ठीक है, तो दो चीजें एबनॉर्मल है, कैम्बियम की एक्टिविटी एज वेल एज द कैम्बियम ओरिजिन, दैट विल आल्सो कंसीडर्ड एज एबनॉर्मल. So we will draw the Dreissiana in the primary stage. Then we will study the secondary growth. That will be abnormal secondary growth. So any monocot stem. So Dreissiana is also similar like any monocot stem. It is having the outermost layer as the epidermis. सभी monocot stems में outermost layer epidermis होती है. Then cortex, cortex में vascular bundles scattered होते हैं और pith absent होता है क्योंकि vascular bundles scattered हैं. After the epidermis there may be a minor cortex or even in the complete cortex the vascular bundles may be scattered. So these are vascular bundles. Epidermis pe hairs nahi hai, these are the scattered vascular bundles scattered throughout the cortex. That's why the pith was absent. Monocot mein pith nahi hota, that we have discussed in the monocot stem. Epidermis ke baad vascular bundles hai. Ek single vascular bundle ki baat kare, so in a single vascular bundle there are the metaxylem, protoxylem and the phloem. In between xylem and phloem there is no cambium, so that's why these are close conjoined collateral vascular bundle.
वैस्कुलर बंडल्स के टाइप में हमने पढ़ा है जब कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होता तो कैम्बियम क्या जब कैम्बियम नहीं होता तो क्लोज वैस्कुलर बंडल होते हैं कॉन्जॉइंट टाइप के और कोलेटरल टाइप के ठीक है तो कैम्बियम नहीं है तो नॉर्मल कैम्बियम नहीं होने की वजह से नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ भी नहीं है अब देखिए इसमें सेकेंडरी ग्रोथ स्टार्ट कैसे होती है इन इट्स कॉर्टिकल सेल्स द सेल्स बिलो द एपिडर्मिस और द कॉर्टिकल सेल्स द कॉर्टेक्स इज परमानेंट कॉर्टेक्स परमानेंट होता है एपिडर्मिस भी परमानेंट होती है तो परमानेंट टिश्यू में एक नया कैम्बियम बनता है हमने जब मेरिस्टमेटिक टिश्यू ओरिजिन के बेसिस पे पढ़े थे तो हमने पढ़े थे प्रो मेरिस्टम प्राइमरी मेरिस्टम और सेकेंडरी मेरिस्टम प्रो मेरिस्टम जो अर्ली स्टेज में ही है प्राइमरी मेरिस्टम प्रो मेरिस्टम से बनते हैं ठीक है जैसे कि शूट एपिकल मेरिस्टम रूट एपिकल मेरिस्टम सेकेंडरी मेरिस्टम वो होते हैं जो प्राइमरी परमानेंट ऑर्गन से बनते हैं पहले प्राइमरी मेरिस्टमेटिक प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज बनाएंगे ये प्राइमरी परमानेंट टिश्यू थ्रू आउट देयर लाइफ जीवन भर या तो परमानेंट ही रहेंगे या हो सकता है कभी कभी ये दोबारा मेरिस्टमेटिक हो जाए तो जब भी ये दोबारा मेरिस्टमेटिक हो जाते हैं तो ये क्या बनाते हैं सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक टिश्यू बनाते हैं ठीक है दैट ऑल यू शुड नो इफ यू हैव स्टडीड द टिश्यूज वेरी वेल सो सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक टिश्यू जनरेट होते हैं प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से तो यहाँ जो कैम्बियम बनेगा वो कैम्बियम बना है कॉर्टेक्स की सेल से एंड कॉर्टेक्स वॉज अ प्राइमरी परमानेंट टिश्यू तो उससे जो नया कैम्बियम बना दैट विल बी कंसीडर्ड एज सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक कैम्बियम या उसका नेचर क्या हुआ ये सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक टिश्यू हुआ ठीक है इस सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक टिश्यू को जो नया जनरेट हुआ इसको हम बोलते हैं वैस्कुलर कैम्बियम तो देखिए किस तरह से कैसे मोनोकॉट में कैम्बियम था नहीं पर नया बन गया अब ऑल ऑफ द मोनोकॉट प्लांट्स Not all of the monocot plants undergo this process. Maximum of the monocot plant, 99% plants में ये process होता ही नहीं. It means secondary growth ही नहीं होती, वो abnormal क्या होगी. But there are few exceptions, like the particularly case study Dracaena what we are studying. Particularly Dracaena में ये काम हो रहा है, ठीक है? या Yucca में ये काम होता है क्या कि vascular cambium originate हो गया, जिसकी वजह से आप growth हो जाएंगे, ठीक है? क्योंकि हम जानते हैं cambium तो growth करता ही है. तो फर्स्ट थिंग दिस वाज द फर्स्ट एबनॉर्मलिटी कि किसी मोनोकॉट प्लांट में कैम्बियम जर्मिनेट हो गया ओरिजिनेट हो गया ओरिजिन ऑफ कैम्बियम दिस इज ओरिजिन ऑफ कैम्बियम एंड इसका जो नेचर है वो क्या है दिस इज सेकेंडरी मेरिस्टमेटिक टिश्यू क्या है क्लियर है सो नेक्स्ट अब एक कैम्बियम ओरिजिनेट हो गया अगर इससे आगे एबनॉर्मलिटी नहीं होती तो ये कैम्बियम नीचे जाइलम बनाता ऊपर फ्लोएम या पेरिफेरी की तरफ फ्लोएम और सेंटर की तरफ जाइलम दैट एक्टिविटी वुड बी कंसीडर्ड एज नॉर्मल बट इवन द एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम इटसेल्फ इज नॉट नॉर्मल हियर दैट इज आल्सो एबनॉर्मल एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम की यहां बात करते हैं एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम Dracaena में बस मेन कंसेप्ट समझना ही है कि एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम कैसे हो रही है ये कैम्बियम जो बन गया ओके दिस इज कैम्बियम ये कैम्बियम क्या करता है सिमिलरली अपर साइड में भी सेल्स डिवाइड करेगा लोअर साइड में भी ओके सेलुलर नहीं दिखा रहा हूं मैं फिलिंग मास दिखा रहा हूं कि यहां सेल्स ऐड कर दिए दीज आर द सेल्स एडेड ऑन अपर साइड दीज आर द सेल्स एडेड ऑन लोअर साइड वेयर इज आवर ओरिजिनल कैम्बियम हियर इज आवर ओरिजिनल कैम्बियम ये हमारा कैम्बियम है कोई इसको एक्सटेंडेड दिखा देते हैं कि भाई यहां हमारा कैम्बियम था कैम्बियम ने सेल्स का मास ऐड किया मेरिस्टमेटिक सेल दूसरी मेरिस्टमेटिक सेल को ऐड कर सकती है बाय द प्रॉपर्टी ऑफ सेल डिवीजन इफ देयर वर 100 सेल्स सपोज इमेजिनरी नंबर इफ देयर वर 100 सेल्स हियर ओके इन दिस कैम्बियम चलिए एक बच्चे बोल रहे रिपीट में एक बार कर देता हूं ओरिजिन ऑफ कैम्बियम के बाद एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम की बात कर रहे हैं तो एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम एबनॉर्मल है कैसे एबनॉर्मल है दैट वी विल डिस्कस वो अभी हम डिस्कस करेंगे यही मैंने बताया कि तो सपोज ये ओरिजिनल कैम्बियम था ठीक है ये कैम्बियम जो जर्मिनेट हुआ इसने ऊपर की तरफ भी सेल्स ऐड करी नीचे की तरफ भी अभी तक एबनॉर्मल एक्टिविटी नहीं है जब ये सेल्स ऐड करता है कैम्बियम तो सच में ही इस रेशो में करता है क्या कि ऊपर की तरफ कम करता है सेल्स ऐड और नीचे की तरफ ज्यादा ऐड करता था ठीक है जब तक ये मेरिस्टमेटिक है सारी तब तक इनको हम कुछ नहीं कहेंगे जाइलम फ्लोएम कुछ भी नहीं कहेंगे ठीक है जब ये परमानेंट होती थी तो नॉर्मल एक्टिविटी में ये फ्लोएम में परमानेंट होती थी ये जाइलम में और सारी ही सेल्स परमानेंट नहीं हो जाती थी एक लेयर कैम्बियम हमेशा अपने लिए रिजर्व रखता था सो दैट कैम्बियम कैन आल्सो डिवाइड कैन ऑलवेज डिवाइड कैम्बियम हमेशा ही डिवाइड करता रहे इसलिए कैम्बियम अपने आप को भी रिजर्व रखता था अगर सारी ही सेल्स सपोज 1000 सेल्स बनी 200 बन जाती फ्लोएम 800 बन जाती जाइलम तो कैम्बियम तो खत्म हो जाता ना भाई कैम्बियम विल बी एक्सटिंक्ट
That's why cambium also keeps itself as a reserve. तो कुछ सेल्स रिजर्व भी है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ एक्टिविटी में चेंज आ गया, डिवाइड तो कर गए, मेरिस्टेमेटिक मास बन गया। ऊपर की तरफ सेल्स जो फ्लोएम में परमानेंट होनी थी वो फ्लोएम में परमानेंट नहीं हुई, वो हुई पैरेन्काइमा में। वो परमानेंट हुई किसमें? पैरेन्काइमा में। यहां से चेंज आता है, इस चीज को हम ध्यान रखेंगे। ये कैम्बियम जो कि बाद में ओरिजिनेट हुआ है, दिस कैम्बियम इज ऑफ स्पेशल टाइप और एबनॉर्मल टाइप। इट इज प्रोड्यूसिंग पैरेन्काइमा ऑन अपर साइड। Prior to the parenchyma, these are meristematic cells. Meristematic cells से ही primary permanent tissue बनता है। जहाँ primary permanent phloem बनना चाहिए था, वहाँ parenchyma बन गया। First abnormality यहाँ से start हो गई, ठीक है? Downside में जहाँ xylem बनना चाहिए था, downside की cells को permanent होके जहाँ xylem बनना चाहिए था, वो xylem नहीं बन रहे, वो बन रहे हैं parenchyma plus vascular bundles in alternate manner. वो बन रही है पैरेन्काइमा प्लस वैस्कुलर बंडल्स। वैस्कुलर बंडल्स का मतलब जाइलम फ्लोएम दोनों, यानी कि ऊपर फ्लोएम बनना चाहिए था, नीचे जाइलम। देखिए कितना जो है डिफरेंशिएशन हो गया कि ऊपर तो पैरेन्काइमा ही बन रही है, अमाउंट सेम है, लेस अमाउंट में ऊपर डिवाइड कर रहा है, मोर अमाउंट में नीचे। नीचे की तरफ पैरेन्काइमा भी बन रही है प्लस वैस्कुलर बंडल्स भी बन रहे हैं। दिस इज द एबनॉर्मल एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम। लेट्स जस्ट डिस्कस इट इन डिटेल। देखिए क्या होगा, तो ये आपका कैम्बियम है, इसने ऊपर चली पैरेन्काइमा बना दी। सपोज हम मान लेते हैं यहाँ पे पैरेन्काइमा डिवाइड हो गई, ठीक है? नीचे की तरफ सेल्स का मास है, दिस इज द मास ऑफ सेल्स। इसमें बहुत सारी सेल्स हैं, ठीक है? दिस इज कैम्बियम, ये कैम्बियम है। कैम्बियम क्या करता है अल्टरनेट मैनर में, भाई ये सारी सेल्स मेरिस्टेमेटिक हैं, ऑल ऑफ दीज सेल्स आर मेरिस्टेमेटिक। इनमें से कुछ सेल देखिए परमानेंट होती हैं। ये इतना पैटर्न ले लेते हैं, ये सेल परमानेंट हुई पैरेन्काइमा में। मेरिस्टेमेटिक सेल्स का काम तो क्या, उन्हें तो परमानेंट होना है, नॉर्मली तो सभी जाइलम में हो जाती थी, बट यहां कुछ सेल्स हो गई पैरेन्काइमा में, ठीक है? कुछ पैटर्न के बाद फिर कुछ होंगी वैस्कुलर बंडल्स में। तो सपोज ये इतनी सेल्स होंगी वैस्कुलर बंडल में, ये ठीक है, इसको मैं ऊपर ड्रॉ करता हूँ। ये इतनी सेल्स सपोज वैस्कुलर बंडल में क्या होंगी, परमानेंट होंगी। तो देखिए किस तरह से होंगी परमानेंट। ये अपना काउंट इंक्रीज कर चुकी, ये एंटीक्लाइनल डिवीजन, ये पेरिक्लाइनल डिवीजन, एंटीक्लाइनल पेरिक्लाइनल, एंटीक्लाइनल डिवीजन पेरिक्लाइनल डिवीजन, फिर रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है? तो इस तरह से जब ये रिपीट कर आपका क्या कर रही है, प्रोड्यूस कर रही है सेल्स को। वेट, रिफ्रेश कर लीजिए, केवल एक्टर में हो जाता, आवाज नहीं आ रही, तो ठीक है। केवल नीचे की साइड में, ऊपर पैरेन्काइमा बन चुकी फ्लोएम की जगह पे और कमी बनी है, ठीक है? नीचे की साइड में भी देखिए क्या पैटर्न है, पहले पैरेन्काइमा पे परमानेंट हुई, नीचे कुछ सेल्स बची हुई, कुछ सेल वैस्कुलर बंडल बनेगी। कैसे बनेगी? कि ये जो पूरा सेल्स का मास है जो प्रोड्यूस हुआ है एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिवीजन दोनों से, तो यहाँ पे इस सेल मास में सपोज इतना सेल है, यहाँ पे इतना पोर्शन, इसमें भी जो आउटर मोस्ट होंगी, जो पेरिफेरल सेल्स होंगी मेरिस्टेमेटिक, वो तो परमानेंट हो रही है जाइलम में, और कुछ इनर मेरिस्टेमेटिक सेल्स, देखिए पहले समझिए सारी मेरिस्टेमेटिक है, पहले तो टोटली सेल्स मेरिस्टेमेटिक है, लेकिन जब वो परमानेंट हो रही है तो कुछ मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो आउटर है पेरिफेरल, दे आर परमानेंट इन जाइलम, वो जाइलम बना रही है और इनर वाली बना रही है फ्लोएम। इस तरह के वैस्कुलर बंडल को क्या बोलते हैं, दिस इज कंसेंट्रिक। एक वैस्कुलर बंडल दूसरे वैस्कुलर बंडल को होल्ड करे, तो जाइलम जब फ्लोएम को सराउंड करे इसको क्या बोलते हैं, एपिडर्मल और ट्राइबल, जल्दी से बताइए चैट बॉक्स में। ट्रिक बताया था बेटे मैंने, एम्फी वेसल बोलेंगे, पहले जाइलम फ्लोएम, ठीक है? आप बाहर से जब आ रहे हैं आपका टैकल किससे हुआ, पहले आपका स्वागत किसने किया, जाइलम ने, ठीक है? तो एक्स और पी, क्राइबल और वेसल, अल्फाबेटिकली सी पहले आता है, पी पहले आता है, अल्फाबेटिकली वी बाद में आता है, एक्स बाद में आता है, ठीक है? तो अगर जाइलम पहले आया, ठीक है, जाइलम पहले आया तो उसके साथ उसको हम एम्फी वेसल बोलेंगे, ठीक है? क्योंकि एक्स और वी क्या मैच कर रहे हैं, इनमें सीक्वेंस क्या है, आपका जो क्राइबल है, ठीक है, क्राइबल में फ्लोएम बाहर होगा क्योंकि फ्लोएम पहले आता है जाइलम से, ठीक है? इसी तरह से वेसल में जाइलम बाहर होगा क्योंकि आपका वी बाद में आता है जाइलम की तरह, ठीक है? तो ये याद करने का तरीका एक मैंने शॉर्टकट आपको ट्रिक में बताया कि जाइलम और वेसल को आप इस तरह से आ सकते हैं। अगर जाइलम पहले बाहर है, ठीक है, तो जाइलम बाद में आता है अल्फाबेटिकली, वेसल भी बाद में आएगा तो वी, एम्प्टी वेसल। अगर फ्लोएम बाहर होता, जाइलम अंदर होता, फ्लोएम बाहर होता,
ठीक है, तो बाहर फ्लोएम है, फ्लोएम का मतलब पी और सी, पी और सी को मैच करते सी का जाता है, इसका मतलब क्राइबल। चलिए इस तरह से ये वैस्कुलर बंडल बन गए, पढ़ाया हुआ मैंने एंटी क्राइबल और वैसे। तो यहाँ पे देखिए पैरेन्काइमा बन गए नीचे की तरफ, फिर वैस्कुलर बंडल बन गए, तो मैं इसको डायरेक्ट वैस्कुलर बंडल दिखा देता हूँ यहाँ पे। कैसा वैस्कुलर बंडल बना? एम्फीरेसल, ठीक है, फ्लोएम, जाइलम। फिर अल्टरनेट मैनर में फिर पैरेन्काइमा, ये सारी फिर ये जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स है ये फिर पैरेन्काइमा में परमानेंट हो जाएंगे, फिर एक वैस्कुलर बंडल बनेगा, ठीक है। तो देखिए इस कैम्बियम के नीचे, इस कैम्बियम की हम बात कर रहे थे, इस कैम्बियम ने क्या करा, ऊपर की तरफ पैरेन्काइमा ऐड करी सिंपली लेस अमाउंट में, डाउन साइड में केवल एक ही चीज ऐड नहीं कर दी कि सिंपली भाई ऊपर पैरेन्काइमा कर दी तो हो सकता है नीचे वैस्कुलर बंडल ही बना दे, या हो सकता है एक ही तरह की सेल्स ऐड करे, ऐसा नहीं हुआ। नीचे वाली साइड में अल्टरनेट मैनर में कुछ सेल्स परमानेंट हुई पैरेन्काइमा में, कुछ हुई वैस्कुलर बंडल में, कुछ पैरेन्काइमा में, कुछ वैस्कुलर बंडल्स में, और वो भी अल्टरनेट मैनर में, ठीक है, ये चीज समझने का पॉइंट है इसमें। तो इस तरह से पैरेन्काइमा बनी बंडल्स, पैरेन्काइमा बंडल्स डाउन साइड में। तो फाइनली देखिए कैम्बियम किस तरह से दिखेगा एक्टिविटी करने के बाद, अब ऊपर के टिश्यू तो रप्चर हो जाएंगे ना भाई, कैम्बियम से बाहर जो भी कुछ होगा वो सब रप्चर हो जाएगा, जैसा कि नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ में होता है। उसके लिए आपको बताया कोर कैम्बियम होती है, ठीक है, इसके बाहर ये है कैम्बियम, ये वो है जो नया कैम्बियम जो बना बाद में, ठीक है। इस कैम्बियम ने डिवाइड करना स्टार्ट करा, इस कैम्बियम ने डिवाइड करा, तो इस कैम्बियम के नीचे क्या है, कॉर्टेक्स है, ठीक है, ये कॉर्टेक्स है इस कैम्बियम के नीचे, और ये कैम्बियम है खुद। अब कैम्बियम जैसे सेकेंडरी ग्रोथ में डिवाइड करता था तो जो चीज नीचे की तरफ ऐड कर रहा है वो कॉर्टेक्स और खुद कैम्बियम के बीच में ऐड करेगा। तो कैम्बियम डिवाइड करता करता है यहां से सपोज यहां पहुंच गया, ठीक है, कैम्बियम डिवाइड करता हुआ थोड़ा और आगे तक चला गया, थिकनेस बढ़ी है नहीं बढ़ी, ऑफ कोर्स बढ़ी, कैम्बियम एक्सपेंड कर चुका ना, पहले खुद कैम्बियम यहां था यहां पे, अब कैम्बियम यहां आ चुका। तो कैम्बियम ने नीचे की साइड क्या ऐड करा था, जस्ट अभी हमने पैटर्न पढ़ा क्या कि पैरेन्काइमा बंडल, पैरेन्काइमा बंडल, तो वो दिखा दीजिए बंडल, दिखा दीजिए पैरेन्काइमा दिखाने की जरूरत नहीं है, अल्टरनेट मैनर में होगी पैरेन्काइमा तो अपने आप ही। ये नए वैस्कुलर बंडल बन गए, नए वैस्कुलर बंडल कैसे हैं, एम्फीवेसल कॉन्जॉइंट नहीं है, कंफ्यूज मत होना, ये नए वैस्कुलर बंडल्स बन गए, बताइए बन गए या नहीं बन गए, और किस तरह से कैम्बियम की एक्टिविटीज है, ये ऊपर कैम्बियम रहा, ठीक है, कैम्बियम ने अपर साइड में क्या डिवाइड करा, अपर साइड में बनाया पैरेन्काइमा, ये पैरेन्काइमा दिखा दीजिए, ये कैम्बियम से अपर साइड वाली पैरेन्काइमा है, ठीक है, यहां कैम्बियम है, दिस थिंग टू बी रिमेंबर, यहां कैम्बियम है, कैम्बियम से ऊपर आपकी पैरेन्काइमा है, ये नीचे वैस्कुलर बंडल्स हैं और बीच में पैरेन्काइमा है फिर, ठीक है, यहां कैम्बियम था, कैम्बियम यहां चले गया, नीचे की तरफ वैस्कुलर बंडल और पैरेन्काइमा बनाते हुए ऊपर की तरफ पैरेन्काइमा बनाते हुए सिर्फ, ठीक है, दिस इज द एक्टिविटी। क्या कैम्बियम सीज हुआ यहाँ पे, लाइक बोहेरेविया, क्या कैम्बियम खत्म हो चुका, बताइए, इफ देयर इज कैम्बियम प्रेजेंट और नॉट, इफ द कैम्बियम सीजेस और नॉट, दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, क्या कैम्बियम सीज हुआ है, यस या नो, ओके वेरी गुड, कैम्बियम इज नॉट सीजिंग, कैम्बियम सीज नहीं हो रहा जैसा कि वो एरिया में हो रहा था, तो ये चलिए एक नॉर्मल एक्टिविटी को शो करता है एक तरह से कि कैम्बियम सीज नहीं होना चाहिए। अब कैम्बियम सीज नहीं हो रहा तो कैम्बियम फिर ग्रोथ करेगा नेक्स्ट ईयर, ठीक है, चलिए और ग्रोथ दिखाते हैं। अब देखिए ये एक साल के बाद की बात है, अभी सबसे आउटर टिश्यू क्या है, ये पैरेन्काइमा, ठीक है, पहले जब ये प्राइमरी स्ट्रक्चर था, जब ये प्राइमरी स्ट्रक्चर था तो सबसे आउटर टिश्यू क्या थी, एपिडर्मिस, तो उस चीज को नेग्लेक्ट नहीं करेंगे, उस चीज को भूलेंगे नहीं, अगर अंदर से मास बढ़ते हुए आ रहा है तो हम जानते हैं सेकेंडरी ग्रोथ में उस इनर मास को जो एक्सपेंड हो रहा है उसको होल्ड करने के लिए क्या होती है, सेकेंडरी एपिडर्मिस होती है, क्या, पेरिडर्म। तो यहाँ पे अगर एक ही साल तक ग्रोथ करी, सपोज इसने एक ही साल तक ग्रोथ करी तो यहाँ पे पेरिडर्म भी बनेगी बेटा, उसको मत इग्नोर करना, वो भी ध्यान रखना, प्रॉपर मैच्योर स्टेम आप देखेंगे
तो इसमें पेरिडर्म भी होगी, और पेरिडर्म का मतलब, पेरिडर्म का मतलब सेकेंडरी एपिडर्मिस या कॉर्क सेल्स प्लस कॉर्क कैम्बियम प्लस सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ये तीनों लेयर होंगी। उसके बाद सेकेंडरी फ्लोएम तो इसमें है ही नहीं, तो उसके बाद जस्ट क्या होगा, पैरेन्काइमा होगा। सेकेंडरी कॉर्टेक्स के जस्ट बाद पैरेन्काइमा होगा। क्यों नहीं है सेकेंडरी फ्लोएम? क्योंकि ऊपर की तरफ सेकेंडरी फ्लोएम बनाया ही नहीं, नीचे बंडल्स बनाए हैं डायरेक्ट। तो ये चीज भी ध्यान रखनी है, इस चीज को नेग्लेक्ट नहीं करेंगे। जब भी सेकेंडरी ग्रोथ की बात करते हैं तो एक्टिविटी ऑफ द बोथ कैम्बियम साइमल्टेनियसली, दोनों की एक साथ एक्टिविटी हम कंसिडर करते हैं। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ अंदर से मास बढ़ रहा है, उसको होल्ड करने के लिए नई एपिडर्मिस भी चाहिएगी, क्योंकि पुरानी एपिडर्मिस तो रप्चर हो चुकी है। खुद पुरानी एपिडर्मिस और कॉर्टेक्स से ही तो ये कैम्बियम बना था, जिसकी वजह से ग्रोथ हो पाई। ठीक है, चलिए हम इसको नेक्स्ट ईयर और डिस्कस करते हैं कि अगले साल क्या होगा, फिर हम कंसिडर करेंगे किसको पेरिटर्म को लास्ट में। See now what will happen next year. अब कैम्बियम है यहाँ पे, this is कैम्बियम, ठीक है, this is कैम्बियम, this one. If I would be drawing it on the pen pad, that will be better. Color हम choose कर सकते थे, but still you can understand here is the कैम्बियम. Now this कैम्बियम will divide. ठीक है, इस कैम्बियम के डाउन साइड में ऑलरेडी रसल बंडल्स की रिंग है, सिमिलर पैटर्न से डिवाइड करेगा जैसे पहले डिवाइड किया। ठीक है, तो अब जब ये ऊपर की तरफ डिवाइड करेगा तो पैरेन्काइमा भी तो परमानेंट है, पैरेन्काइमा रप्चर हो जाएगी, दैट ओल्ड पैरेन्काइमा विल रप्चर। सिमिलरली जिन्होंने सेकेंडरी ग्रोथ पढ़ा है, एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम अच्छे से पढ़ा है, उन्हें पता होगा अब कैम्बियम जब डिवाइड करेगा तो यहां से नए मास से ऊपर चला जाएगा। सपोज अब कैम्बियम आ गया यहां पे बच्चे, तो पहले चलिए ये ऐड किया था, तो अब इसी के जैसा नीचे क्या एक्टिविटी है कैम्बियम की, नीचे एक्टिविटी है पैरेन्काइमा बनाना और वेस्कुलर बंडल बनाना, पैरेन्काइमा बनाना और वेस्कुलर बंडल बनाना। कैम्बियम की एक्टिविटी तो वही है जो पहले साल थी, वही एक्टिविटी ड्रेस यानी सेकंड ईयर है, चलिए वही करेगा, लेकिन अपोजिट मैनर में। अब अपोजिट करेगा क्या, जहां पहले पैरेन्काइमा बनाई थी वहां ऊपर वेस्कुलर बंडल बनाएगा। वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड, यहां पहले पैरेन्काइमा थी, ये दिस इज पैरेन्काइमा, दिस इज वेस्कुलर बंडल, तो वेस्कुलर बंडल के ऊपर तो अब ये कैम्बियम नीचे की तरफ क्या बनाएगा, पैरेन्काइमा। ठीक है, जहां पैरेन्काइमा थी वहां बनाएगा वेस्कुलर बंडल, एंड सो ऑन। चलिए सारी पैरेन्काइमा मैं नहीं दिखाऊंगा, केवल बंडल्स दिखा रहा हूं अल्टरनेट मैनर में, अल्टरनेट मैनर में। यू कैन क्लियरली वॉच ऑन द ग्रीन बोर्ड दैट एट दिस वेस्कुलर बंडल, ओके, अपर टू दैट देयर इज द पैरेन्काइमा, अपर टू पैरेन्काइमा देयर इज वेस्कुलर बंडल, अपर टू वेस्कुलर बंडल देयर इज पैरेन्काइमा, अपर टू पैरेन्काइमा देयर इज वेस्कुलर बंडल। तो नेक्स्ट ईयर जो है अल्टरनेट तो है, देखिए पैरेन्काइमा बंडल, पैरेन्काइमा बंडल, पैरेन्काइमा बंडल, एक्टिविटी सिमिलर बट पोजिशन इज अपोजिट, पोजिशन इज अपोजिट टू व्हाट द प्रीवियस ईयर, पहले जहां वेस्कुलर बंडल बनाया था वहां पैरेन्काइमा, जहां पैरेन्काइमा बनाई थी वहां बंडल, एक्टिविटी सेम है, क्या सेम नहीं है, पैरेन्काइमा भी बनाई और बंडल भी बना रहा है, बंडल पैरेन्काइमा बिल्कुल सेम एक्टिविटी है, दैट सेम कैम्बियम, कैम्बियम भी वही है, कैम्बियम भी नया नहीं आया, ध्यान से देखिए यहां कैम्बियम था पहले, अब कैम्बियम यहां पहुंच गया, अगर ये एक नॉर्मल कैम्बियम होता तो यहां सारा सेकेंडरी जाइलम एंड नहीं कर देता, इसी तरह से सेकेंडरी जाइलम की रिंग्स बनती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, वही तो एक्टिविटी है भाई, सेम कैम्बियम यहां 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 यहां, बट नॉर्मल में क्या होता है सेकेंडरी जाइलम ऐड करता जाता है, यहां नीचे की तरफ सेकेंडरी जाइलम नहीं ऐड कर रहा, यहां क्या करता है पैरेन्काइमा बंडल, पैरेन्काइमा बंडल, पैरेन्काइमा बंडल, दैट एक्टिविटी। आई थिंक दैट शुड बी क्लियर टू यू नाउ। ओके, थर्ड ईयर, अब कैम्बियम यहां है, कैम्बियम सपोज यहां आ गया थर्ड ईयर, प्लीज एडजस्ट स्पेस अकॉर्डिंगली। ठीक है, अब फिर से नीचे की तरफ डिवाइड करेगा, ठीक है, तो दैट सेम थिंग, इसके ऊपर पैरेन्काइमा बनाएगा, पैरेन्काइमा के ऊपर बंडल्स बनाएगा, यानी अब फर्स्ट के पैरेलल, जहां फर्स्ट ईयर में थे बंडल्स वहां ही बंडल्स हैं। ठीक है, इस तरह से अल्टरनेट मैनर में बनाएगा, ऊपर सेकेंडरी, सॉरी ऊपर फ्लोएम नहीं, ऊपर पैरेन्काइमा बनाएगा,
उस पेरेंटाइमा के जस्ट बाहर क्या होगा, उस पेरेंटाइमा के जस्ट बाहर सेकेंडरी कॉर्टेक्स होगा, उसके जस्ट बाहर खुद कॉर्क कैम्बियम होगा और उसके बाहर कॉर्क सेल्स, ये तीनों मिलके कॉर्क सेल, कॉर्क कैम्बियम, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ये मिलके बना लेंगे इसकी सेकेंडरी एपिडर्मस यानी कि पेरिडर्म। तो फाइनली जब तक डिवाइड करता रहेगा तब तक पेरिड्रम भी बनती रहेगी, बस सीक्वेंस चेंज हो गया। आउटर ग्लैंड क्या, पेरिड्रम यानी कि कॉर्क सेल, कॉर्क कैम्बियम, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, दिस इज पेरिड्रम। उसके तुरंत बाद सेकेंडरी फ्लोएम होता है नॉर्मल प्लांट्स में, बट एबनॉर्मल में क्या हो गया, ब्रेसियाना में इसमें यहां पे पेरेंटाइमा हो गई क्योंकि सेकेंडरी फ्लोएम तो बना ही नहीं। पेरेंटाइमा के खुद बाद क्या हो गया, कैम्बियम, कैम्बियम के खुद बाद पेरेंटाइमा बंडल, पेरेंटाइमा बंडल डिफरेंट ईयर्स के, ठीक है। तो फाइनली देखिए एक मैच्योर स्टेम किस तरह से दिखेगा आपको, हाउ अ मैच्योर स्टेम विल लुक लाइक इन द ब्रेसियाना आफ्टर 3 ईयर्स, ओके। सो हियर वी विल सी दिस, these are the old conserved vascular bundles, इनके साथ देखिए कुछ नहीं हुआ, ये old है, conserved है, पहले इतना ही ठीक था, ये direct epidermis है, ठीक है। यहाँ एक cambium बना just epidermis के नीचे, चलिए हम इसी को consider कर लेते हैं, ये ही वो cambium है। इस cambium ने divide करना शुरू करा तो एक साल के बाद इसने नए bundles बना दिए थे, वो नए bundles इस तरह से दिखाऊंगा मैं, हम पेरेंटाइमा नहीं दिखा रहे, ठीक है, इसके बीच में पेरेंटाइमा, ये नए बंडल है, अब इनके ऊपर कैम्बियम है, ठीक है। इस वक्त एक साल के बाद इनके ऊपर कैम्बियम है, इनके ऊपर ही पेरेंटाइमा है, ठीक है। एक साल के बाद भी पेरिड्रम बनना शुरू हो चुकी, नेक्स्ट ईयर बनेगा अल्टरनेट पोजिशन पे बंडल, अल्टरनेट पोजिशन पे बंडल, इनके ऊपर कैम्बियम है, उस कैम्बियम के ऊपर है पेरेंटाइमा और उसके ऊपर है पेरिड्रम। थर्ड ईयर इससे भी अल्टरनेट यानी इनके पैरेलल, ये थर्ड ईयर के वैस्कुलर बंडल है। बंडल्स कैसे बन रहे हैं भाई, ध्यान रहे, बंडल बन कैसे रहे हैं, एम्प्टी वेसल, ये लीजिए ये थर्ड ईयर के, अब इनके ऊपर कैम्बियम है। चलिए अब हम 3 साल का दिखा रहे हैं, इसके ऊपर कैम्बियम दिखा देते हैं। 3 साल के बाद ड्रेसियाना ऐसा दिखेगा, ठीक है। नए 3 लेयर होंगे बंडल्स के, 1, 2, 3। ड्यू टू दिस इंक्रीज इन मास, बंडल बन रहे हैं, इसका मतलब प्लांट थिक होता जा रहा है। थिकनेस इंक्रीजिंग मींस सेकेंडरी ग्रोथ, एंड सेकेंडरी ग्रोथ इज अकरिंग थ्रू द कैम्बियम, बट दैट कैम्बियम इज नॉट नॉर्मल, दैट इज ओरिजिनेटेड लेटर थ्रू टू प्राइमरी परमानेंट टिश्यू कॉर्टेक्स, ठीक है, वो ओरिजिन बाद में हो रहा है उसका। एबनॉर्मल एक्टिविटी है, इसके बाद होगी पेरेंटाइमा, चलिए हम पेरेंटाइमा ड्रॉ कर लेते हैं क्योंकि लेस होगी, तो ये है पेरेंटाइमा, आउटर टू कैम्बियम, पेरेंटाइमा के बाहर होगी पेरिडर्म। This complete, this thickness is periderm. और periderm को भी हम चाहें तो differentiate कर सकते हैं, जिसमें कि periderm में भी खुद cells, cork cells, खुद cork cambium और फिर नीचे secondary cortex, then parenchyma and then ring of the vascular bundle. So it would be the secondary growth in Brassiana, which is a monocot plant having abnormal secondary growth.